अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आजकल सर्दी का मौसम है और आपको पता है स्मोक ने बहुत ज़्यादा मुतासर किया हुआ है माहौल को भी, इंसानों को भी। तो मुझे तो ख़ुद स्मोक की वजह से इतना ज़बरदस्त रिएक्शन हो गया, नज़ला और ज़ुकाम का, खांसी का। तो उसके लिए मैं आपको एक बहुत मौसर कहवा बनाना सिखा रही हूँ और अल्लाह के फ़ज़ल से इसमें काफ़ी शिफा है। मैंने ख़ुद भी इसको ट्राई किया है। इसके लिए आपको अगर 2 कप बनाना है कहवा, तो उसके लिए 4 कप अपने पानी लाना है आपने। ये वाले जो है कप, ये वाले, ठीक है, या आम चाय वाला कप भी आप ले सकती हैं। ये मैंने 4 इसमें भर के डाले हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने इसमें कलौंजी, कुछ जो हैं सीड्स, और इसमें दालचीनी। दालचीनी आम हमारे गरम मसाले में एक लंबी सी स्टिक होती है, उसको मैंने तोड़ के इसके अंदर डाल दिया। मैं आपको दिखा भी देती दालचीनी। चलिए मैं आपको दिखाने के लिए इसमें और डाल देती हूँ। ये आप इसमें डाल दें, ये गले के लिए बहुत, गले में जो ज़ुकाम की वजह से ख़राश आती है उसके लिए बहुत मौसर है। और ये देखें, अब पहले मैंने डाला इसमें कलौंजी और दालचीनी। दालचीनी डालने के बाद आपने इसमें डालना है 2 जवे लहसुन। ये देखिए मैंने छोटा छोटा सा इसको बारीक कर लिया है। और इसमें अदरक, जो कि बहुत ही मौसर है, और ये मैं अब इसमें डाल दूँगी। अदरक थोड़ा सा मुझे फ़ील हो रहा है कि अदरक थोड़ा है, मैं उसमें थोड़ा सा और डाल दूँगी। हम जितना भी डालेंगे वो हमारे अंदर जो है वो हील अप करेगा खांसी को। और ये देखिए मैंने इसमें और डाल दिया, ठीक है। अब ये चीज़ें बिल्कुल हल्की आंच पे आपने इसको पकाना है। और अब मैंने रख दिया, इसको ढक दिया, आहिस्ता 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 लो फ्लेम के ऊपर ये बने। और ये मैंने इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया। अब हम जब ये तैयार होगा, अपने गाहे बगाहे इसको उठा,